Good morning, every student. Good morning. Please wave your hand in response to my morning if I am audible. Nobody is waving hand in 8th A. That means I am not audible in 8th A. No one is waving hand in 8th A. Bete, am I audible in 8th A? But sir, can somebody go in 8th A section and convey the message? No student is responding in 8th A. Am I audible? Am I audible in 8th A? Please somebody go in the class 8th A. Eight G. Switch on camera. 8th D also. Eighth D and 8th G, switch on camera. Am I audible in 8th A, bete? Yes. Okay, this job is done. 8th D, please switch on your camera. Eighth G, switch on mic. I'm again saying eighth D unable to switch on camera. Eighth D. Can somebody go in eighth E and convey the message? Eighth D. Okay. Now, to confirm the teacher finally that I am audible, the students sitting in the third bench, please wave your hand. Students sitting in the third bench in every class, every row. Please wave your hand. If I am audible, students of third bench will wave the hands. Okay, now. So let's start, Bete. Today we will discuss dispersion. Everybody please write down the heading. Shabash, everybody be attentive because the science points in this lecture are highly interlinked. If one point will not be clear, you will not be able to the remaining points. Understand? Okay. So please listen carefully. We have seven colors. Everybody knows. In these seven colors, which are mentioned by the word vibgyor, the wavelength of
लाइट ऑफ स्पेसिफिक कलर इंक्रीजेस इंक्रीजेस व्हाइल वी गो फ्रॉम वायलेट टू रेड कलर. दैट मींस इफ समबडी आस्क मी सर वेवलेंथ ऑफ विच कलर वेवलेंथ ऑफ विच कलर इज मैक्सिमम. रेड, यस, सो वेवलेंथ ऑफ विच कलर इज मिनिमम. वॉयलेट, यस, वेवलेंथ इज रिप्रेजेंटेड बाय लैम्डा. लैम्डा वायलेट इज मिनिमम मिनिमम एंड लैम्डा रेड रेड कलर लैम्डा इज मैक्सिमम. ऑलवेज रिमेंबर. नाउ सेकेंड पॉइंट बच्चे, सेकेंड पॉइंट, देयर इज अ साइंटिस्ट हुज नेम इज काची, हु टोल्ड अस, रिमेंबर, मोर इज द वैल्यू ऑफ लेमडा, इट इज फाउंड लेसर इज द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ए ट्रांसपेरेंट मटेरियल फॉर दैट कलर. आई रिपीट, मोर दी वेवलेंथ ऑफ गिवन कलर लेसर इज द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ द ट्रांसपेरेंट मटेरियल फॉर दैट गिवन कलर इंप्लाइज लेसर इज द एंगल ऑफ डेविएशन. नाउ थर्ड पॉइंट, what was angle of deviation in prism? Look here. When ray of light was thrown, it was following the rectilinear propagation. It was expected to go in this direction. But everybody knows it enters from rarer to denser. It will bend towards normal. Then it is entering from denser to rarer. It will bend away from normal. So finally, the ray of light goes there. It was expected along dotted path. So by what angle this prism has deviated the direction? By angle delta. So delta is not known as angle by which the ray of light which was following the straight line path has deviated from its dotted path to actual path. This actual ray which is coming is called as emergent. Emergent ray. And the ray which was incident on the edge of the prism, that is incident ray. So we have understood delta. Now we will understand the dispersion. These three points will come together in the next learning point. Remember, your attention. Prism is taken. On the prism edge, I have thrown white incident ray. It was expected to go this way. But remember, this white light consists of these seven colors, and you all know what you know that red color has maximum lambda. It means mu is minimum for red, delta is minimum for red. This white light gets splitted up. And red color comes like this. This is the angle of deviation of red color. Okay? And in the same manner, other colors will go. Right? Like orange, yellow. If I take the orange color, so look here, orange color is next to the red.
दैट मीन्स वेवलेंथ ऑफ ऑरेंज कलर इज लार्जर देन रेड, तो एंगल ऑफ डेविएशन ऑफ ऑरेंज कलर इज लार्जर. ओके, देन वी हैव द येलो कलर, दैट मीन्स द व्हाइट लाइट गेट सेपरेटेड इन टू द थर्ड कलर, येलो कलर विल शो इवन ग्रेटर लैम्प एंगल ऑफ डेविएशन. दिस इज योर येलो कलर. गाय ब्राइट बेटे, इन द सेम मैनर नेक्स्ट वन इज ग्रीन, सो दैट मीन्स ग्रीन लाइट विल शो नेक्स्ट एंगल ऑफ डेविएशन, इट्स एंगल ऑफ डेविएशन इज स्टिल लार्जर ग्रीन. ओके, सो सिमिलरली वी हैव द ब्लू, सो ब्लू दैट इज ब्लू कलर इज शोइंग स्टिल लार्जर एंगल ऑफ डेविएशन. ओके, तो सिमिलर आई डोंट हैव द अदर कलर्स, सो आई एम ड्राइंग दोज कलर्स विथ द व्हाइट कलर ऑल, सो दैट इज इंडिगो एंड फाइनली द वायलेट. सो एंगल ऑफ डेविएशन फॉर द वायलेट कलर इज मैक्सिमम. ओके, एंड एंगल ऑफ डेविएशन फॉर द इंडिगो कलर इज सेकेंड मैक्सिमम. सो वॉट वी हैव नोटिस्ड, एज पर द बेस ऑफ द काची कॉन्सेप्ट, लैम्डा चेंजेस म्यू चेंजेस डेल्टा चेंजेस, दैट मीन्स दिस व्हाइट लाइट व्हाइट ही होनी चाहिए गारंटेड तौर पर डिस्पर्शन में. व्हाइट लाइट व्हेन पासिस थ्रू द प्रिज्म ऑफ एंगल ए, इट गेट्स स्प्लिटेड अप इनटू सेवन कंस्टिट्यूटिंग कलर्स, सेवन कंस्टिट्यूटिंग कलर्स, फाइव एंड टू, सेवन कलर्स. ओके, दिस फिनोमिना ऑफ स्प्लिटिंग ऑफ व्हाइट लाइट इंटू सेवन कंस्टिट्यूटिंग कलर्स बाय द सेम ट्रांसपेरेंट मीडियम इज कॉल्ड एज डिस्पर्शन. सो एवरीबॉडी प्लीज राइट डाउन, डिस्पर्शन इज द प्रोसेस ऑफ डिस्पर्शन इज द प्रोसेस ऑफ स्प्लिटिंग ऑफ व्हाइट लाइट, स्प्लिटिंग ऑफ व्हाइट लाइट इंटू सेवन कंस्टिट्यूटिंग कलर्स, इंटू इट्स सेवन कंस्टिट्यूटिंग कलर्स. व्हेन व्हाइट लाइट इज लेट टू पास थ्रू द प्रिज्म, व्हेन व्हाइट लाइट इज लेट टू पास थ्रू द प्रिज्म, ठीक है बेटे, शाबाश. अगला पॉइंट लिखेंगे. देखो, अब अगर मेरे से कोई बच्चा पूछे कि सर अगर हम इसको किसी सफेद कागज के ऊपर, कागज यानी स्क्रीन पेपर के ऊपर सारे कलर्स को थ्रो करने दें तो क्या दिखेगा हमें, तो मैं कहूंगा बच्चे सबसे नीचे कौन सा कलर था, सर वायलेट, तो नीचे से स्पेलिंग शुरू कर दो. वी सबसे ऊपर कौन सा कलर है, सर रेड, तो रेड से शुरू कर, ऊपर कलर रेड, तो नीचे से स्पेलिंग वी आई बी जी वाई ओ आर, विबग्योर. याद रहे स्पेलिंग नीचे से ऊपर को लिखने हैं. तो ये जो सेवन कलर्स का पैटर्न हमें मिलेगा कहां पर, ऑन द स्क्रीन. स्क्रीन क्या, कोई भी व्हाइट शीट, प्लास्टिक की हो पेपर की हो कोई भी व्हाइट शीट, व्हाइट शीट के ऊपर डिस्पर्शन के बाद सेवन कलर्स का ये ब्यूटीफुल जो पैटर्न मिलता है इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम. क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम. लिखो, द
सेवन कलर्ड पैटर्न, द सेवन कलर्ड पैटर्न नेमली विबग्योर, नेमली विबग्योर ऑब्टेन्ड ऑन द व्हाइट शीट, ऑब्टेन्ड ऑन द व्हाइट स्क्रीन एज ए रिजल्ट ऑफ डिस्पर्शन, ऑब्टेन्ड ऑन द व्हाइट स्क्रीन एज ए रिजल्ट ऑफ डिस्पर्शन इज कॉल्ड स्पेक्ट्रम। एवरीबॉडी प्लीज राइट डाउन द स्पेलिंग ऑफ स्पेक्ट्रम। लुक हियर, इज कॉल्ड स्पेक्ट्रम। आई हैव रिटन द स्पेक्ट्रम स्पेलिंग इन द बॉक्स ग्रीन कलर। स्पेक्ट्रम ओके। अब हम इसी के ऊपर फिफ्थ लर्निंग पॉइंट देखेंगे। फिफ्थ लर्निंग पॉइंट, लेट मी मेक दी स्पेस फॉर मी। देखो बेटे ध्यान से, और क्या खास लर्निंग पॉइंट है इस पे, ध्यान से देखो कि सभी बच्चे, योर अटेंशन। वी हैव नोटिस दैट व्हाइट लाइट कंसिस्ट ऑफ दीज सेवन कलर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड रिमेंबर द वेवलेंथ ऑफ दिस होल रेंज। रेंज, ये रेंज हमारी ह्यूमन आई को दिखती है। ऐसा नहीं है कि भगवान ने इसके बिना वेव्स नहीं बनाई, इसके बिना भी वेव्स बनाई है, लेकिन हम अपनी आंख से इन्हीं को देख पड़ते हैं, देख पाते हैं, तो इसको बोलते हैं लैम्डा ऑफ विजिबल रीजन, जो आंख को दिखे। इसकी वैल्यू याद करो, ये 400 नैनोमीटर टू 800 700 नैनोमीटर। लिखो लिखो, दिस इज योर 380 नैनोमीटर टू 760 नैनोमीटर, एग्जैक्ट वैल्यू तो यही है। और इसको नैनोमीटर की वैल्यू ऐसे होती है, 1 नैनोमीटर 10^-9 मीटर, 10^-9 मीटर। इसी रेंज को ऐसे भी लिख देते हैं, लैम्डा इज इक्वल टू 3800 आंगस्ट्रम टू 7600 आंगस्ट्रम। ये ए के ऊपर जो जीरो लगाई है टीचर, इसकी वैल्यू होती है 10^-10 मीटर। और याद रहे, टीचर ने दो सिंबल यूज करे, एक करा ए नॉट, उसको बोलते हैं आंगस्ट्रम, और एक होता है NM, उसको बोलते हैं नैनोमीटर। ये दोनों लेंथ की बहुत छोटी छोटी यूनिट है, आंगस्ट्रम और नैनोमीटर। और एक बात ध्यान सुनना बेटे, ध्यान से, इस सारे विजिबल रीजन के अंदर जो ग्रीन और येलो के बीच का कलर होएगा, ग्रीन और येलो के बीच का, एक यहां से ओके, ग्रीन और येलो के बीच का जो कलर होएगा यहां से, इसके लिए ह्यूमन आई मोस्ट सेंसिटिव है। क्या मतलब, ये कलर हमें सबसे आसानी से दिखता है। ये कौन सा कलर होता है, फ्लोरिसेंट कलर, जिसको बच्चे अपनी लैंग्वेज में, स्कूल के बच्चे क्या बोलते हैं, नियोन कलर, ग्रीनिश येलो, या फिर आप कह सकते हो येलोइश ग्रीन। इन दोनों के बीच का जो कलर होता है, लिख लो उसको ग्रीनिश येलो।
और इसका लैम्डा होता है 5 5 5 नैनोमीटर, 555 नैनोमीटर, 555 नैनोमीटर। लिख देना, ह्यूमन आई इज मोस्ट सेंसिटिव टू नियॉन कलर, ग्रीनिश येलो कलर, ग्रीनिश येलो कलर। और एक पेपर में क्वेश्चन आता है कई बार कि जो पैटर्न आपको बना है, मिला है, उसका मीन कलर कौन सा है, मीन कलर, इसका मीन कलर। ठीक है, तो मीन कलर जब पेपर में आता है ना बेटे, बच्चे क्या सोचते हैं कि मीन का मतलब मिडल, वो गलती कर देते हैं। मीन कलर ऑफ स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम वो ऐसे करते थे गलती से बेटे, देखो वो क्या करते हैं, तीन कलर इधर से छोड़ देते हैं, तीन कलर इधर से छोड़ देते हैं, और ग्रीन कलर को मीन कलर लिख के आ जाते हैं पेपर में, विच इज रॉन्ग। मीन कलर होता है येलो कलर, लिख लो येलो कलर। कोई बच्चा बोलता है सर लॉजिकली तो ग्रीन ही होना चाहिए ना, तीन इधर छोड़ दो, तीन इधर छोड़ दो, बीच में येलो ना, बीच में ग्रीन। नहीं बेटे सुनो, मीन कलर का मतलब होता है, ध्यान से सुनो आप, ये जो व्हाइट, ये जो स्पेक्ट्रम बना है ना 7 कलर्स का स्क्रीन के ऊपर, मान लो इसकी लेंथ है यहां से यहां तक 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर का मिड पॉइंट कौन सा हो गया, 5। 5 सेंटीमीटर जहां हो गया, उसके सामने जब कलर देखा गया तो वो येलो पाया गया, ना कि ग्रीन। पूरे स्पेक्ट्रम की विड्थ का जो मिड पॉइंट होता है वहां येलो कलर, ना कि ग्रीन, इसलिए मीन कलर कौन सा बोला जाएगा, येलो कलर। अब मेरा क्वेश्चन है सारे बच्चों से, देखते हैं कौन सा बच्चा ब्रिलियंटली इसको, ब्रिलियंट बच्चा ही बता पाएगा इसको, बताता है। योर अटेंशन, ध्यान से सुनना, अब मेरा बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये। मेरा क्वेश्चन क्या है, लेट मी मेक दी स्पेस, ध्यान से सुनना बेटे माई क्वेश्चन, देखते हैं कौन देता है सारी क्लासेस में कंपटीशन। बेटे मान लो प्रिज्म को रिप्लेस कर दिया मैंने पानी की बूंद से, प्रिज्म को रिप्लेस कर दिया पानी की बूंद से, और ये जो सोर्स ऑफ व्हाइट लाइट है एस वाला, इसको मैंने रिप्लेस, सोर्स ऑफ व्हाइट लाइट को रिप्लेस कर दिया मैंने सन से, तब इधर व्हाइट लाइट में प्रिज्म आ रहा था और प्रिज्म पे लाइट गिर रही थी और हमें यहां पर स्पेक्ट्रम मिल रहा था। अब जब सनलाइट से पानी की बूंद पर लाइट गिरेगी तो मेरे को ऐसे स्पेक्ट्रम की जब बजाय कुछ और मिलेगा, क्या बता सकते हैं, रेनबो, मैम रेनबो सर, रेनबो, रेनबो। शाबाश शाबाश। तो कुदरत में इस तरीके से रेनबो बनता है, लिख लो एक पॉइंट, रेनबो लिखो, व्हेन व्हाइट लाइट कमिंग फ्रॉम सन, शाबाश, व्हेन व्हाइट लाइट कमिंग फ्रॉम सन पासिस थ्रू रेन ड्रॉपलेट्स, पासिस थ्रू रेन ड्रॉपलेट्स, शाबाश। कुछ बच्चे लिख नहीं रहे, अपने आप को चीट कर रहे हैं वो बेसिकली, पासिस थ्रू रेन ड्रॉप्स कॉमा डिस्पर्शन अकर्स, डिस्पर्शन अकर्स एंड एंड 7 कलर्ड रेनबो इज ऑब्टेंड, 7 कलर्ड रेनबो, 7 कलर की ब्रैकेट में रेन विबग्योर लिख देना बेटे, 7 कलर्ड रेनबो इज ऑब्टेंड। उम्मीद करता हूं ये आर्टिकल आपको समझ आया, इफ यस
प्लीज वेव योर राइट हैंड, इफ नो प्लीज वेव योर लेफ्ट हैंड। दोनों में से एक हाथ वेव करना ही करना है आपने, नो तो लेफ्ट, यस तो राइट। शाबाश, लव। अब बेटे एक आर्टिकल है जो कि मेरे को बता रखा है, आप लोगों ने कर रखा है, तो जब कोई आर्टिकल किसी क्लास ने कर रखा होता है तो मैं उसको इंटरैक्टिव वे से बना देता हूं। मैं ह्यूमन आई के ऊपर छोटे छोटे क्वेश्चन पूछूंगा और आपको उसका रेस्पॉन्ड करना है, और सभी क्लासेस में कंपटीशन भी है, ठीक है? शाबाश, देखते हैं कौन बच्चा कितने जवाब दे पाता है। जितने आंसर आप दे पाओगे सर, मैं हमारी उतना। प्रीवियस क्लासेस में सर आय का कॉन्सेप्ट नहीं हुआ है। प्रीवी मैंने नहीं कराया बेटे, मेरे को बताया स्कूल में करा दिया, ह्यूमन आई सर नो सर, कराया नहीं है। कराया नहीं, चलो फिर तो कराना पड़ेगा, छोड़ दो फिर। ऐसे मेरे को इंफॉर्मेशन बता दिया करो। तो ह्यूमन आई के ऊपर हम ब्रॉडली बात करेंगे सिलेबस के मुताबिक। शाबाश बेटे। फिगर आप सारे सभी बच्चों के पास बुक होगी, फिगर आप उसमें से निकालो, ह्यूमन आई का सभी बच्चे फिगर निकालो, जल्दी करो बुक में से। अगर एक टेबल पर कम से कम एक बुक होनी चाहिए, जो नहीं ला आपस में शेयर करो। अगर एक टेबल पर दो बुक है और एक टेबल पर कोई नहीं है तो आपस में शेयर कर लो बेटे, प्लीज। ह्यूमन आई के ऊपर पार्ट्स और फंक्शंस है। पहले तो ध्यान से सुन लो मेरी बात बच्चे, ध्यान से सुनना ये बात। अभी आप 8th क्लास में हो, ह्यूमन आई का आर्टिकल आएगा। फिर 10th क्लास में है, फिर से ह्यूमन आई का आर्टिकल जबरदस्त आएगा 10th में, ज्यादा डिटेल में। अगर किसी कोई बच्चा साइंस में जाता है, मेडिकल नॉन मेडिकल में, तो +2 में ह्यूमन आई का बहुत बड़ा आर्टिकल आएगा, लगभग 10 पेजों का। इसलिए अभी से ध्यान से सुन लो, इसके बिना छुटकारा नहीं है आपका। सभी बच्चे फिगर निकाल लो, शाबाश। हर टेबल के ऊपर एक बुक होनी चाहिए, ह्यूमन आई आपने निकाल लिया, ध्यान से सुनना है। इसके ऊपर लेबलिंग कर रखी है, मैं आपको पार्ट का नाम बताऊंगा और उसका काम बताऊंगा। एक इसमें पार्ट मेंशन कर रखा है, सभी बच्चे फिगर देखो, रेटिना। रेटिना रेटिना क्या होता है बेटे, ध्यान से सुनना। जो हमारी आंख का लेंस है उसमें से लाइट निकल कर एक स्क्रीन के ऊपर इमेज बनाती है, इमेज इमेज ऑन स्क्रीन। किसका इमेज? ऑब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट का। ये ऑब्जेक्ट है, उसका स्क्रीन के ऊपर इमेज बनेगा। तो ये जो स्क्रीन है इसको हम रेटिना बोलते हैं, रेटिना, करेक्ट? तो रेटिना इज द स्क्रीन इन द ह्यूमन आई ऑन विच इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट इज ऑब्टेन्ड। कैसे? जैसे ये लेंस लगा ना, यहां ऐसे आंख एक बिल्कुल सफियर होता है, सफियर, सब कुछ सफियर को बेसिकली आई बॉल बोलते हैं। तो कोई बच्चे कहते हैं सर आंख आप सफियर कह रहे हो, दिखता तो है नहीं सफियर। तो उस सफियर का थोड़ा सा पार्ट आपको बाहर से नंगा दिखता है, बाकी सारा अंदर होता है। ह्यूमन आई इज ए सफियर, और आंख के बिल्कुल फ्रंट पे लेंस होता है, लेंस से निकल के लाइट जिस स्क्रीन के ऊपर ऑब्जेक्ट का इमेज बनाती है उस स्क्रीन को बोलते हैं रेटिना।
दूसरा पॉइंट, शाबाश, सेकंड पॉइंट, ये लेंस कौन सा होता है? ध्यान से सुनना, लेंस दो तरह के होते हैं। एक लेंस होता है सेंटर से पतला और किनारे से मोटा, एक लेंस होता है सेंटर से मोटा और किनारे से पतला, सर कण के तो कॉन्वेक्स लेंस होता है ये। आंख का लेंस कौन सा होता है? कॉन्वेक्स, कॉनकेव नहीं लगाया कुदरत ने, कॉन्वेक्स लगाया। और इसका पूरा बहुत ही अल्ट्रा क्लियर होता है, इसका पूरा नाम है क्रिस्टेलाइन लेंस विच इज कॉन्वेक्स। तो लेंस का क्या काम है? लेंस का काम है ट्रांसपेरेंट मीडियम है रे ऑफ लाइट को अंदर जाने देना। कहां से आ रही है रे ऑफ लाइट? ऑब्जेक्ट से। ओके, एक इसमें और बेटे आएगा पॉइंट, जिसको हम बोलेंगे योर अटेंशन। योर अटेंशन, आप लोगों ने देखा होगा कि अगर आपकी ये आंख है, योर अटेंशन, उसके अंदर एक गोला है और एक और गोला भी होता है, हो सकता है आपने नोटिस ना किया हो ध्यान से। तो ये जो बाहर वाला होता है इसको बोलते हैं आयरिस, और ये जो अंदर वाला होता है इसको बोलते हैं प्यूपिल। और ये जो प्यूपिल होता है ना बेटे, इसकी बैक साइड पर ये लेंस लगा हुआ, प्यूपिल की बैक साइड पर। प्यूपिल का एक होल है, होल जहां से लाइट जाएगी, ठीक है? प्यूपिल में से लाइट एंटर, प्यूपिल क्या होता है? फ्रॉम वेयर लाइट एंटर्स दी आई। ये आयरिस क्या है? इसके दो काम है, इसके दो काम है। पहला काम तो ये कि ये अलग अलग इंसानों को अलग अलग रंग की आंख देता है। हम देखते हैं किसी बच्चे के पास ब्लैक कलर की आईज होती हैं, किसी के पास ब्राउन आईज हैं, किसी किसी के पास ब्लू भी होती हैं, किसी के पास ग्रे होती हैं, किसी के पास ग्रीन होती हैं, राइट? तो ये आंख को जो कलर देता है कौन देता है? आयरिस। दूसरा इसका क्या काम है, मेन काम? ध्यान से सुनना ये वाली बात बेटे, आंख का जो बॉल है वो हमें तभी किसी चीज का अच्छा इमेज दिखा पाती है अगर रिक्वायर्ड क्वांटिटी लाइट की जाए, ना तो रिक्वायर्ड से ज्यादा जाए ना कम जाए, दोनों गलत है, ना कम जाए ना ज्यादा। तो मान लो सामने ट्रक की हेडलाइट एकदम से ऑन हो जाती है, तो बहुत लाइट फेंक देगी मेरी आंख में, उस लाइट की क्वांटिटी को कंट्रोल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? इस प्यूपिल को अपना साइज छोटा करना पड़ेगा। कैसे करेगा? प्यूपिल अपना साइज छोटा नहीं करता, ये तो उतना ही होल रहता है, लेकिन इसके ऊपर एक कवरेज होती है आयरिस की, आयरिस इसकी कवरेज इस होल को सारी तरफ से ढक देती है। वो अगर ढक देती है तो होल छोटा हो गया, अगर पीछे पीछे होगी तो प्यूपिल का होल बड़ा हो गया। तो ये जो ढकने का काम, प्यूपिल को छोटा करने का काम, या खुद पीछे हटके प्यूपिल के होल का बड़ा करने का काम, ये कौन करता है? आयरिस। कौन करता है? आयरिस, लिख लो। आयरिस कंट्रोल्स दी ओपनिंग एरिया ऑफ प्यूपिल। आयरिस कंट्रोल्स ओपनिंग या ओपन एरिया ऑफ प्यूपिल। प्यूपिल क्या है बेटे? पहले ही बता दिया, थ्रू विच लाइट एंटर्स। तो आयरिस भी पता लग गया बेटे। हम फोर्थ पॉइंट, शाबाश, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ये वाला पॉइंट बहुत खास है, इंपॉर्टेंट। देखो बच्चे,
ये एक पर्सन खड़ा हुआ है और ये पर्सन घड़ी पे लगे हुए क्लॉक का टाइम देख रहा है, टाइम देख रहा है क्लॉक का। तो ये क्लॉक जो है नियर बाय ऑब्जेक्ट हुआ, लेकिन यही पर्सन बाद में एक पक्षी को देखने लग जाता है जो उड़ रहे हैं पक्षी। तो बर्ड को देखता है तो दूर की चीज देखता है। अब दोनों चीजों में से जब कोई पर्टिकुलर एक चीज देखता है, ध्यान से सुनना ये वाली बात, तब इस इंसान को अपने आंख के लेंस की शेप एडजस्ट करनी पड़ती है। ध्यान से सुनना, अगर तो वो दूर की चीज देख रहा है, दूर की, तब उसका लेंस ऐसा होता है, सेंटर से कम कम मोटा। अगर वो नजदीक की चीज देख रहा है तो उसके आंख के लेंस को सेंटर से ज्यादा मोटा होना पड़ता है, ज्यादा मोटा होना पड़ता है जब नजदीक की चीज देखता है, कम मोटा होना पड़ता है जब दूर की चीज देखता है बर्ड। तो इसका मतलब है लेंस की थिकनेस को कंट्रोल करने के लिए साइडों पर मसल लगे हुए हैं। ये मसल जब लेंस को खींचते हैं तो पतला हो जाता है सेंटर से, जब दबाते हैं तो सेंटर से मोटा हो जाता है। अब इस लेंस की शेप को चेंज करने का काम जो मसल करते हैं, लर्निंग पॉइंट फोर, उनका नाम क्या होता सेलेरी मसल्स। है? मसल्स, CILLARY, लिख लो, सिलियरी मसल्स। शाबाश, सिलियरी मसल्स कंट्रोल्स दी शेप ऑफ दी कॉन्वेक्स आई लेंस, कंट्रोल्स दी शेप ऑफ लेंस ऑफ दी आई एज पर रिक्वायरमेंट, एज पर रिक्वायरमेंट। रिक्वायरमेंट का मतलब क्या हुआ? इंसान दूर की चीज देख रहा है या पास? और एक बात सुन लो, योर अटेंशन बेटे, इंसान की लेंस में, इंसान की आंख में की लेंस में ये खूबी कि वो अपना साइज सेंटर से मोटा कर ले या पतला कर ले, उसकी इस खूबी की वजह से एक ही आंख से हम दूर की चीज भी क्लियर देख लेते हैं, पास की भी देख लेते हैं। लेकिन एट ए टाइम एक चीज क्लियर दिखेगी आपको, दोनों नहीं दिखेंगी। मान लो मैं अपने हाथ की रेखाओं को क्लियरली देखना चाहता हूं, देख रहा हूं, इसके हाथ के सीध में बिल्कुल पीछे आसमान में एक पक्षी उड़ रहा है, अगर मैं उसको क्लियर देखूंगा तो ये धुंधला दिखने लग जाएगा हाथ की रेखाएं। इफ द लाइंस ऑन द हैंड विल बिकम वेरी क्लियर, देन द बर्ड फ्लाइंग इन द स्काई विल बी सीन ब्लर्ड, धुंधला दिखेगा फिर वो। दोनों में से एक चीज एट ए टाइम, या पास की या दूर की, क्लियरली दिखेगी आंख को। पर आंख के लेंस ने जरूरत के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट कर लिया कि वो कौन सी चीज क्लियर देखना चाहती है। आंख की इस खूबी को जो सिलियरी मसल्स है उसको हासिल हुई, बोलते हैं अकोमोडेशन, अकोमोडेशन, जरूरत के मुताबिक ढाल लेना। लिखो एडी, अकोमोडेशन। फिफ्थ पॉइंट, अकोमोडेशन इज द एबिलिटी ऑफ, अकोमोडेशन इज द एबिलिटी ऑफ ह्यूमन आई लेंस, ह्यूमन आई लेंस सच दैट अकोमोडेशन इज द एबिलिटी ऑफ ह्यूमन आई लेंस सच दैट सिलियरी मसल्स हेल्प द ऑब्जर्वर, सिलियरी मसल्स हेल्प द ऑब्जर्वर टू फोकस दी आई, टू फोकस दी आई ऑन फार ऑब्जेक्ट और ऑन क्लोज ऑब्जेक्ट, क्लियर
क्लियरली ऑन फार ऑब्जेक्ट और ऑन क्लोज ऑब्जेक्ट क्लियरली। बेटे इस पूरी डेफिनेशन में अकोमोडेशन में ध्यान से सुनना, ध्यान से सुन लेना सारे बच्चे। अगर और वर्ड की बजाय आपने एंड लिख दिया एंड, तो सारी डेफिनेशन पे कट लग जाए, इसलिए और वर्ड को बॉक्स में डालो। और ही होना चाहिए, एट ए टाइम एक ही जगह पर आंख फोकस कर पाती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट, ध्यान से सुनना मेरी बात। आ जाओ इधर वापस, वापस आ जाओ सभी बच्चे, फिगर भी निकाल के देखो बुक में। अब जो मैं बात कहने लगा हूं ध्यान से सुनना। मान लो मैं आपकी क्लास में खड़ा हूं और मैंने 8th D के मंजोत को खड़ा कर लिया क्लास में। मंजोत प्लीज स्टैंड अप, वो खड़ा हो जाता है। मैं उससे नहीं, नहीं आप वी आर जस्ट टॉकिंग एज एन एग्जाम्पल। तो मैं मंजोत से फेस टू फेस बात करता हूं, तो मेरे को सबसे क्लियर चेहरा किस बच्चे का दिखेगा? मनजोत का। इस क्या मेरे को बाकी बच्चों के चेहरे दिखने बंद हो जाएंगे? नहीं, वो भी दिखेंगे। मेरे को पता है मनजोत से मैं बात कर रहा हूं, उसको मैं क्लियरली देख पा रहा हूं, पर बाकी बच्चे भी कुछ न कोई कोई बच्चे पास पास में बैठे हैं। ठीक है, जितना ज्यादा दूर बच्चा बैठा होगा उसकी पहचान नहीं होगी, पास पास वालों की पहचान हो जाएगी, लेकिन बिल्कुल क्लियरली कौन दिखेगा? मनजोत, जिसके ऊपर मेरी आईज फोकस्ड है। अब ये पॉइंट बताने से मैं क्या बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनना। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, जिस जगह पर आंख फोकस है यानी मनजोत के फेस पर, मनजोत के फेस का इमेज मेरे रेटिना की स्क्रीन के सबसे खास पॉइंट पर बनेगा। एक सिंगल पॉइंट होता है वो, उस सिंगल पॉइंट का नाम होता है सेंट्राफोविया। क्या नाम होता है? सेंट्राफोविया। मैं सिंपल करूं तो रेटिना के, आंख की रेटिना के ऊपर वो मोस्ट सेंसिटिव पॉइंट जिसके ऊपर उस ऑब्जेक्ट का इमेज बनेगा जिस ऑब्जेक्ट के ऊपर ह्यूमन आई प्राइमरीली फोकस्ड है। अगर मैं मनजोत से बात कर रहा हूं तो मनजोत के चेहरे का इमेज मेरे रेटिना वाली स्क्रीन के एक पर्टिकुलर पॉइंट सेंट्राफोविया पे बनेगा। करेक्ट, वही मेरे को अल्ट्रा क्लियर दिखेगा, बाकी थोड़े थोड़े धुंधले दिखेंगे चेहरे जो आसपास है। लिखो सेंट्राफोविया। सिक्स पॉइंट, इट इज दी मोस्ट सेंसिटिव पॉइंट ऑन रेटिना ऑफ ह्यूमन आई। इट इज दी मोस्ट सेंसिटिव पॉइंट ऑन रेटिना आई, रेटिना ऑफ आई, वेयर वेयर इमेज ऑफ दैट ऑब्जेक्ट इज ऑब्टेन्ड, वेयर इमेज ऑफ दैट ऑब्जेक्ट इज ऑब्टेन्ड ऑन विच ह्यूमन आई इज प्राइमरीली फोकस्ड, ह्यूमन आई इज प्राइमरीली फोकस्ड। सेवंथ पॉइंट सुनो बेटे, सेवंथ पॉइंट, जब ध्यान से सुनना, ये लेंस उसके आगे प्यूपिल, प्यूपिल के भी आगे क्या है? आइरिस। और यहां से लाइट निकलने के बाद रेटिना के ऊपर बनी और हमारे को इमेज मिल गया। लेकिन क्या रेटिना के ऊपर इमेज बनने से हमें चीज दिखाई देगी? नो, इस रेटिना के ऊपर बने हुए इमेज की, इधर क्या है? ऑब्जेक्ट।
ऑब्जेक्ट का इमेज क्या बनेगा? रेटिना के ऊपर इमेज। इस इमेज को एक पर्टिकुलर नाड़ी ब्रेन तक मैसेज ले पहुंचाएगी। इस इमेज को पिकअप करके उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके ब्रेन तक लेके जाएगी। फिर ब्रेन उसको पहचानेगा अपनी मेमोरी के मुताबिक कि ये कौन सी चीज है। जैसे आप लोगों ने याद कर लिया कि सामने वाले फेकालिटी धीरज वशिष्ठ सर हमें पढ़ाते हैं, तो कल जब मैं आऊंगा तो आपको मेरी शक्ल देख के मेरा नाम याद आ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके ब्रेन ने याद कर लिया मेरा नाम। अब मेरे फेस का चेहरा आपकी आंख के रेटिना पर बनेगा और रेटिना से एक पर्टिकुलर नाड़ी ब्रेन तक लेके जाएगी। उस ब्रेन उस मैसेज को, इलेक्ट्रिकल मैसेज को मेमोरी के साथ कंपेयर करेगा और आपको इंफॉर्मेशन देगा। यस, ये तो वही पर्सन है जो कल देखा था, और कल जिसको देखा था वो धीरज वशिष्ठ सर है फैकल्टी। इस तरह से हम पहचानते हैं। अब वो कौन सी नाड़ी है जो रेटिना से मैसेज ब्रेन तक लेके जाती है? नाम क्या है? ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व। लिख लो, फिगर में देख भी लो, बुक में बनी हुई आपके बुक, फिगर में देखो, ऑप्टिक नर्व। शाबाश। इट इज दी वेन विच कैरीज दी मैसेज फ्रॉम रेटिना टू ह्यूमन ब्रेन इन दी फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स। नेक्स्ट पॉइंट पटेल, शाबाश। ध्यान से सुनना, आपकी बुक्स के अंदर फिगर में देखो एक पॉइंट लिख रखा है, ब्लाइंड स्पॉट। देख रहा है? ध्यान से सुनो, ये क्या चीज है? ये जो हमारा रेटिना है, पूरा रेटिना आगे ऑप्टिक नर्व से एक नाड़ी से जुड़ता है। जिस जगह पर ये ज्वाइंट होता है ना, ये पर्टिकुलर पॉइंट जहां पर क्या रेटिना और ऑप्टिक नर्व आपस में जुड़ते हैं, वहां पर रेटिना की स्क्रीन खत्म हो जाती है, वहां स्क्रीन नहीं होती। तो इसका मतलब उस जगह पर अगर किसी ऑब्जेक्ट का इमेज बनेगा वो दिखाई नहीं देगा, क्योंकि इमेज दिखता कब है? जब रेटिना पे बने। रेटिना है ही नहीं उस कनेक्टिंग पॉइंट पर। कौन सा कनेक्टिंग पॉइंट? जिसने पूरी रेटिना की स्क्रीन को ऑप्टिक नर्व के साथ जोड़ा। जब उस जगह पर इमेज बनने से दिखेगा ही नहीं, इसीलिए उसको हम ब्लाइंड, मैंने अंधा, तो उस पॉइंट को हमने ब्लाइंड स्पॉट बोल दिया। लिख दो बेटे, ब्लाइंड स्पॉट इज द कनेक्टिंग पॉइंट ऑफ, ब्लाइंड स्पॉट इज द कनेक्टिंग पॉइंट ऑफ रेटिना एंड ऑप्टिक नर्व। वेयर वेयर इफ इमेज इज फॉर्म्ड कॉमा इज नॉट सीन बाय द पर्सन। वेयर इफ इमेज इज फॉर्म्ड कॉमा Not seen by person। अगली बात बेटे, अगली बात, शाबाश। इस लेंस के ऊपर एक ट्रांसपेरेंट लेयर होती है, ट्रांसपेरेंट लेयर, जो ट्रांसपेरेंट लेयर लाइट की रिफ्रैक्शन करती है मेनली, और आंख के लेंस को धूल मिट्टी रेते के कणों से बचाती भी है।
उस लेयर का नाम क्या होता है? लिख लो सभी बच्चे, कॉर्निया। शाबाश। कॉर्निया इज द ट्रांसपेरेंट क्लियर लेयर ऑन द आई लेंस। कॉर्निया इज द ट्रांसपेरेंट क्लियर लेयर ऑन द आई लेंस वेयर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट टेक्स प्लेस। वेयर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट टेक्स प्लेस फुल स्टॉप। इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स दी आई लेंस। आई लेंस बेटे फर्स्ट 8th C में फर्स्ट बच्चा पीछे ही मुड़ के देखे जा रहा है। बेटे कौन सा बच्चा है, इसको क्लास ही नहीं लगानी आती। इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स दी ह्यूमन आई फ्रॉम डस्ट पार्टिकल्स या आई लेंस। इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स द ह्यूमन आई लेंस फ्रॉम डस्ट पार्टिकल्स। आप बच्चों ने कभी कभी ये एक वर्ड सुना होगा हिंदी में, मोतिया। मोतिया घरों में बुजुर्ग लोग करते हैं बात, यार उसको मोतिया हो गया, धुंधला दिख रहा है। मोतिया को इंग्लिश में बोलते हैं कैटारेक्ट। कैटारेक्ट क्या होता है? ये जो हमारा कॉर्निया है और ये जो लेंस है, दोनों के बीच में, कॉर्निया और लेंस के बीच में, यहां पर सफेद कलर का पाउडर सा जम जाता है, दोनों के बीच में, कॉर्निया की बैक साइड पर और लेंस से पहले। ये जो सफेद कलर की म्यूकस आ गई है, इससे इमेज धुंधला दिखता है। फिर डॉक्टर लोग क्या करते हैं, कॉर्निया को जेंटली कट करते हैं, इसको खिड़की की तरह, पल्ले की तरह खोलते हैं, उसकी अंदर से क्लीनलीनेस करते हैं, फिर इसको वापस लगा देते हैं। और देखा होगा आपने कई लोग आंख के ऊपर यहां पर ग्रीन कलर का कपड़ा सा लटका के रखते हैं 2-3 दिन, और फिर 2-3 दिनों बाद वो घर से वापस आ जाते हैं, उनको 1 साल तक क्लियर दिखता है। फिर 1 साल के बाद फिर वो पाउडर सा आ जाता है, फिर उनको ऑपरेशन कराना पड़ता है। तो शुरू से ही सेहत को सही रखना चाहिए, रोज रोज सॉफ्ट ड्रिंक पी के अभी अपने आप को खराब मत कर लेना, रोज रोज बर्गर खा के। तो शुरू से ही सेहत का ख्याल रखो। तो याद रहे कैटारेक्ट क्या है। कैटारेक्ट एक ऐसी डिजीज है जिसमें व्हाइटिश म्यूकिस डेवलप हो गया, किसमें, कॉर्निया और लेंस के बीच में। अब ह्यूमन आई के और भी कई डिफेक्ट्स होते हैं, उन डिफेक्ट्स में से जो सिलेबस में है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में। टाइम हो गया बेटे कि नहीं? हाँ यस नेक्स्ट हो गया बेटे टाइम, यस यस टाइम इज ओवर। तो उस आई डिफेक्ट्स को हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। आज हमने ह्यूमन आई की मोटी मोटी वर्किंग करी। आज का लेक्चर अगर समझ आ गया, प्लीज वेव योर बोथ हैंड्स, प्लीज वेव योर बोथ हैंड्स अगर समझ आया तो। थैंक यू।